रोहतास कैमूर की बड़ी खबरें देखिए हमारे साथ सिर्फ कुछ मिनटों में। सत्य विजन न्यूज पर खबरें सीधे आपके शहर, गांव, ज्वार से बिल्कुल एक अलग अंदाज में। समाचार शुरू करने से पहले कल के न्यूज बुलेटिन में पूछे गए सवाल, लॉकडाउन में क्या मछली बिक्री प्रतिबंधित है, जिसका हाँ या नहीं में सही जवाब देना था। और सही जवाब दिया है वाजिद अली अंसारी, धर्मेंद्र शर्मा, सूरज प्रकाश, सरयू यादव एवं धर्मवीर कुमार ने। आज भी न्यूज के अंत में आज दिखाए गए न्यूज से जुड़ा हुआ एक सवाल होगा, जिसका देना है आपको कमेंट बॉक्स में जवाब। सही जवाब देने वालों का नाम हम अपने अगले न्यूज बुलेटिन में शामिल करेंगे। साथ ही हम अपने गिव अवे प्रोग्राम के माध्यम से उन्हें सम्मानित भी करेंगे। तो आइए देखें जिले का मुख्य समाचार। सासाराम के बरादरी में 6 नए लोग हुए कोरोना पॉजिटिव। एक ही परिवार के 5 लोग संक्रमित। कैमूर के चांदपुर में भी मिले 8 मरीज। पहले पॉजिटिव मरीज के संपर्क में आए थे नए मरीज। शहर में अब तक 2 दिनों में मिले करीब 7 संक्रमित। प्रशासन ने 2 मोहल्लों में की बैरिकेडिंग। बाहरी आवाजाही पर लगी रोक। 7 वार्डों में बरती जा रही है सतर्कता। 15 मोहल्लों के 3163 घरों के लोगों पर रखी जा रही है कड़ी नजर। 32 संदिग्धों की रिपोर्ट आई है नेगेटिव। 102 मरीज भेजे गए हैं आइसोलेशन में। इनमें करीब 3 महिलाएं, वहीं 2 बच्चे भी शामिल। जांच के लिए भेजे गए थे 33 सैंपल। चांदपुर गांव में कराया जाएगा गहन सर्वे। निजी डॉक्टर समेत 12 स्टाफ किए गए क्वारंटाइन। सासाराम के कादरगंज में बैरिकेडिंग हटाने पर हुई झड़प। दरेगांव थाना क्षेत्र स्थित कादरगंज में 2 गुटों में हुई गोलीबारी। पुलिस ने 4 लोगों को लिया हिरासत में। स्थिति अभी भी तनावपूर्ण। थानाध्यक्ष जवान दलबल के साथ पहुंचे घटनास्थल पर। घरों की भी ली गई तलाशी। पुलिस घटना की जांच में जुटी। हिरासत में लिए गए लोगों से पूछताछ जारी। लॉकडाउन में बंद पश्चिमी मेन कैनाल में ब्रिज व फॉल का निर्माण कार्य किया गया शुरू। दोनों नहरों के बीच एक डायवर्सन का किया गया है निर्माण। दिन रात की जा रही है मॉनिटरिंग। हदहदवा पुल के बगल में NH2C सड़क पर जल संसाधन विभाग द्वारा पश्चिमी समानांतर नहर के सामने UBV इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड रायपुर छत्तीसगढ़ की कंपनी के द्वारा कराया जा रहा है कार्य। कोरोना वायरस से जंग के दौरान रोहतास जिले में कराए गए सर्वे का पहला चरण हुआ संपन्न। प्रथम चरण में 93,853 घरों में हुआ कोरोना सर्वे। 124 लोगों को भेजा गया जांच के लिए। परिवार के सदस्यों का देखा जा रहा है ट्रैवल रिकॉर्ड, खंगाला जा रहा है ट्रैवल हिस्ट्री। नोखा अंचल के सिसिरित गांव में अगलकी में किसानों के खेत में लाखों रुपए की गेहूं की फसल जलकर राख। 1 दर्जन से अधिक किसानों को लाखों रुपए का हुआ नुकसान। 100 बीघे की गेहूं की फसल हुई बर्बाद। अग्निशामक दल ने आग पर पाया काबू। सासाराम में पायलट बाबा ने PM केयर फंड में 1 करोड़ 48 लाख रुपए की आर्थिक सहायता की प्रदान। उन्होंने कहा, आपदा की इस घड़ी में सिर्फ सरकार की जिम्मेदारी नहीं, देश और राज्य के सभी लोगों को सहयोग करने की जरूरत। मिलकर ही हम कर सकते हैं इस संकट का सामना। कोरोना से जिलावासियों के बचाव से संबंधित मुद्दों को लेकर जिला जज के प्रकोष्ठ में कोर ग्रुप की बैठक का किया गया आयोजन। उक्त बैठक में डॉक्टर ओम प्रकाश सिंह पहुंचे। बताया गया कि डॉक्टर ओम प्रकाश सिंह जिले में कोरोना वायरस मरीज के इलाज करने वाले निजी चिकित्सक डॉक्टर रणविजय सिंह के ससुर हैं और फिलहाल उन्हें एहतियातन होम क्वारंटाइन में रहने का आदेश दिया गया था। बैठक में मचा हड़कंप। काराकाट क्षेत्र अंतर्गत आने वाले अलग अलग गांवों से जांच के लिए भेजे गए लोगों में सभी संदिग्धों की जांच रिपोर्ट आई नेगेटिव। जानकारी देते हुए प्रखंड विकास पदाधिकारी प्रशांत कुमार ने बताया, 8-9 दिनों में बाहर से आए कुल 25 लोगों को स्वास्थ्य जांच के लिए अलग अलग दिनों में सदर अस्पताल व NMCH जमुहार स्वास्थ्य विभाग द्वारा भेजा गया था। निर्देश के बाद भी बैठक से दूर 20 कर्मियों पर हुआ शो कॉज। बिहार सरकार द्वारा राशन कार्ड धारियों के खाते में राशि भेजने में कई समस्याएं हो रही उत्पन्न, जिससे निपटने के लिए मुख्य सचिव ने 23 अप्रैल को प्रखंड विकास पदाधिकारी के साथ सभी पंचायत सचिव, न्यायिक सचिव, रोजगार सेवक तथा आवास सहायकों को शामिल होने का दिया था निर्देश, लेकिन 20 कर्मी बैठक में नहीं हुए शामिल। प्रखंड विकास पदाधिकारी मोहम्मद असलम ने शोकोज करते हुए कार्रवाई के लिए वरीय पदाधिकारियों की की अनुशंसा। काराकाट थाना क्षेत्र से होकर गुजरने वाली विक्रमगंज शहरी स्टेट हाईवे पर लॉरी बांध के पास बाइक दुर्घटना में घायल विवाहिता के गुरुवार को इलाज के क्रम में
वाराणसी के एक अस्पताल में हुई मौत। मृतका करूब पंचायत के बीडीसी सीमा सिंह की 22 वर्षीय पुत्री उजाला बताई गई। 18 नवंबर को हुई थी दुर्घटना। 5 महीने तक जीवन और मौत की लड़ाई लड़ती रही। 7 कोरोना मरीज मिलने से लोगों की जिम्मेवारी बढ़ी, सावधानी रखी तो ग्रीन जोन होगा जिला रोहतास। लोगों को घरों में रहने के लिए अधिकारियों ने किया आह्वान। बेवजह घर से नहीं निकलने की अपील। अब तक 7 लोग पॉजिटिव और बढ़ सकता है आंकड़ा। एसडीएम ने घर में रहने की अपील। 6,261 घरों में 32,262 लोगों का हुआ हेल्थ सर्वे। वैश्विक महामारी कोरोना की वजह से जिला स्वास्थ्य विभाग के निर्देश पर विक्रमगंज प्रखंड के शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्रों में बाहर से आए आगंतुकों को देखते हुए ILI एंड सॉरी सर्वे कराया गया आयोजित। जानकारी के अनुसार ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में सर्वे के लिए बनाई गई थी 14 सदस्यों की टीम। कोरोना वायरस जैसे खतरनाक वैश्विक महामारी के प्रभाव को नजरअंदाज कर बिहार सरकार द्वारा अपनी योजनाओं का कार्य किया गया शुरू, जिसके तहत जलाशय की खुदाई तथा मरम्मति का कार्य विक्रमगंज अनुमंडल क्षेत्र के विभिन्न प्रखंडों में आवेदकों द्वारा किया गया शुरू। कर्मियों में दिख रहा है कोरोना का डर। मुख्य पार्षद ने गरीबों के बीच किया खाद्य सामग्री का वितरण। कोरोना अभियान में लगे कार्यकर्ताओं व पत्रकार हुए सम्मानित। सूर्यपुरा प्रखंड मुख्यालय स्थित साहित्यकार राजा राधिका रमन प्रसाद सिंह के गढ़ बड़ा तालाब के पास पहुंचकर नगर पंचायत कोवात के मुख्य पार्षद धर्मेंद्र चौधरी ने किया वितरण। कहा, लोगों के सहयोग से ही दूर होगी समस्या। सासाराम में कोरोना पॉजिटिव मिलने के बाद भी लोग लॉकडाउन का उल्लंघन करने से नहीं आ रहे बात। प्रशासन की लाख चेतावनी के बाद भी शहर में सुबह शाम अधिक संख्या में निकल रहे लोग नहीं कर रहे सोशल डिस्टेंसिंग का पालन। टैलेंट सर्च टेस्ट इन मैथमेटिक्स ओलंपियाड का 19 जुलाई को होगा आयोजन। बिहार मैथमेटिकल सोसाइटी द्वारा होगा आयोजित। 21 जून 2020 तक ऑनलाइन या ऑफलाइन लिए जाएंगे आवेदन। सभी जिलों में दिया जाएगा प्रशिक्षण। विक्रमगंज शहरी स्टेट हाईवे के अलग अलग जगहों पर स्थानीय पुलिस ने चलाया वाहन चेकिंग अभियान। गोडारी व काराकाट बाजार पर SI जयराम शुक्ला व मनीष शर्मा के द्वारा चलाया गया चेकिंग अभियान। चालकों से वसूला गया जुर्माना। सूर्यपुरा दावत नगर पंचायत के वार्ड 10 के पार्षद भिखारी अंसारी ने गरीब और असहायों के बीच खाद्य सामग्री का किया वितरण। उन्होंने बताया कि कोरोना महामारी को लेकर लगे लॉकडाउन की वजह से निर्धन परिवार के लोगों को अपने परिजनों का भरण पोषण करना एक बड़ी समस्या। काराकाट के पूर्व विधायक व अध्यक्ष क्रीड़ा भारती दक्षिण बिहार प्रांत सह राष्ट्रीय परिषद सदस्य भाजपा राजेश्वर राज अपने काराकाट विधानसभा में लोगों से संपर्क कर लॉकडाउन का पालन करने, आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड कराने, प्रधानमंत्री केयर्स फंड में दान कराने एवं दिलाने के लिए लोगों से कर रहे अपील। उन्होंने कहा, हमारे कार्यकर्ता किसी को भूखा नहीं रहने देंगे। विक्रमगंज सदर के प्रधान सचिव ऊर्जा विभाग के निदेशक के आलोक में लॉकडाउन के कारण ऑनलाइन विद्युत विपत्र की राशि भुगतान की सुविधा उपलब्ध होने के कारण उपभोक्ताओं को विद्युत विपत्र की राशि भुगतान करने में उत्पन्न हो रही कठिनाइयां ई-वॉलेट व वी-वॉलेट के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्रों में तथा शहरी क्षेत्रों में राजस्व संग्रहण मोबाइल वैन से संग्रह की जाएगी राशि। फिलहाल एक छोटी सी ब्रेक के लिए ब्रेक के उस पार अन्य समाचार। जन समस्या से व्यापारों तक, रंगारंग से त्योहारों तक, कस्बों से महानगरों तक, हर खबर पर हमारी नजर सिर्फ सत्य विजन न्यूज पर। देखिए साप्ताहिक विश्लेषण, रोहतास, बिहार, राज्य, अंतर्राष्ट्रीय खबर और बहुत कुछ। आ रहा है सत्य विजन न्यूज सासाराम रोहतास से। जल्द मिलेंगे आपसे सत्य विजन न्यूज पर। जी हाँ, जल्द मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ सत्य विजन न्यूज पर। ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आपका सत्य विजन न्यूज में। कोरोना वायरस को देखते हुए प्रशासन ने मछुआरों को दी इजाजत। शेरशाह सूरी के शासन में बनी 480 साल पुरानी सड़क पर मछली का होगा कारोबार। शहर और ग्रामीण इलाकों में मछुआरों ने मत्स्य बाजार समिति को रखा है बंद। मछली पकड़ना और बेचने का कारोबार लॉकडाउन के दायरे से रखा गया है बाहर। शहरी गरीबों को भी मिलेगी आर्थिक सहायता। प्रशासन ने चिन्हित करने के दिए निर्देश। जीविका समूह से 2 दिनों में मांगी सर्वे रिपोर्ट। प्रखंड क्षेत्र के 12,000 लोगों को भेजी गई है राशि। नगर परिषद कार्यालय में कार्यपालक पदाधिकारी सुशील कुमार सिंह के नेतृत्व में जीविका, आंगनबाड़ी सेविका, नगर परिषद कर्मियों की हुई थी बैठक। इस बैठक में शहरी गरीबों का राशन कार्ड बनाने को लेकर
डोर टू डोर जाकर चिन्हित करने का दिया गया निर्देश। तिलौथू में मनरेगा के तहत आहर व पैन की खुदाई आरंभ। लॉकडाउन में सरकार के निर्देशानुसार तिलौथू पश्चिमी पंचायत मुखिया अर्चना पाटेश्वरी ने बेरोजगारों को रोजगार मुहैया कराने की पहल की शुरू। मुखिया ने बताया 3 दिनों से लगभग 160 मजदूर हैं कार्यरत। लॉकडाउन से बच्चों की पढ़ाई का हो रहा नुकसान। ऑनलाइन पढ़ाई के बावजूद पढ़ाई की क्षतिपूर्ति करना होगा मुश्किल। कोरोना काल में बच्चों की पढ़ाई हो रही काफी प्रभावित। विद्यालयों का प्रयास है जारी, ऑनलाइन पढ़ाई ही एकमात्र माध्यम। मोहनिया में अपराधियों ने आम के बगीचे में अधेड़ की लाठी डंडे से पीट कर हत्या कर दी। मृतक मोहनिया थाना क्षेत्र के छोटका कटरा गांव का निवासी। सूचना पर पहुंचे पुलिस ने शव को कब्जे में कर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया है। बगीचे में वृद्ध की शव मिलने से जुटी लोगों की भीड़। भभुआ में केंद्र सरकार को भेजा जाएगा एनएस का प्रोग्राम। अफसर और स्वयंसेवक की सूची। एसबीपी कॉलेज के एनएसएस स्वयंसेवकों ने किया मास्क वितरित। नोडल अफसरों को दिया गया निर्देश। स्वयंसेवक छात्र चला रहे जागरूकता अभियान। रामपुर में जंगली सुअर मारने के दौरान गोली से युवक हुआ घायल। एसपी ने कहा घायल ने 3 लोगों को बनाया है आरोपित। करमचट थाना क्षेत्र के इब्राहिमपुर की घटना। मोहनिया में आत्महत्या करने को रेलवे ट्रैक पर खड़ी महिला को ग्रामीण ने पुलिस को सौंपा। महिला मोहनिया के शाहबाजपुर गांव निवासी। पति ईंट भट्टे पर करता है काम। देवर से शादी करने का बना रही थी दबाव। बक्सर में 97 निजी क्लिनिकें खुली। सर्दी, खांसी, बुखार व सांस संबंधित मरीजों की प्रशासन को व्हाट्सएप पर देनी होगी जानकारी। आईएमएस से जुड़े 97 प्राइवेट क्लिनिक खुले। पैथोलॉजी संचालक बरते सावधानी। भभुआ में पुलिस अफसरों ने पुलिस कर्मियों के साथ किया दुर्व्यवहार। होगी जांच। एकता चौक की घटना। एसपी को दी गई जानकारी। रामगढ़ में बायोफ्लॉक विधि से मछली पालन की शुरुआत। मछली पालन की नए सिस्टम से होगी पानी की बचत। कम लागत में होगी अच्छी आमदनी। एक टैंक से निर्माण करने में आता है करीब 30,000 रुपए का खर्च। मछलियों के वेस्ट को प्रोटीन में बदल देता है बायोफ्लॉक सिस्टम। भभुआ में उज्ज्वला योजना के लाभ। गैस कनेक्शन धारियों को होगी सहूलियत। सीएससी से एलपीजी गैस बुकिंग, घरों तक डिलीवरी की भी होगी व्यवस्था। उज्ज्वला योजना के लाभुकों को 3 घरेलू गैस सिलेंडर निःशुल्क। कॉमन सर्विस पोर्टल से शुरू की गई है गैस की बुकिंग। सीएससी पास होगा छोटा भंडार। चैनपुर मधुरना पंचायत में कराया जा रहा है ब्लीचिंग का छिड़काव। इस दौरान मधुरना पंचायत के मुखिया प्रभु नारायण सिंह ने बताया कि कोरोना वायरस को देखते हुए ब्लीचिंग पाउडर का कराया जा रहा है छिड़काव। उन्होंने बताया कि ब्लीचिंग पाउडर का छिड़काव पंचायत के हर गांव में कराया जाएगा। भभुआ में पशुपालन विभाग की टीम पशुओं को दे रही है चारा पानी का है घोर अभाव। पशुपालक बाहर से भी चारा नहीं ला पा रहे। इसको देखते हुए पशुपालन विभाग ने एक टीम की है तैयार। नगर के चौक चौराहे के अलावा मोहल्ले में घूम कर जहां बेजुबान पशु नजर आ रहे हैं उन्हें चारा पानी देने का दिया गया निर्देश। मोहनिया नगर में सघन वाहन चेकिंग अभियान। 56 बाइक सवारों से वसूला गया 56,000 रुपये जुर्माना। प्रशासन सख्त। लॉकडाउन की वजह से सड़कों पर बनी सख्ती। बेवजह बाइक से फर्राटा भरने वालों पर पुलिस ने कसी नकेल। भगवानपुर प्रखंड में सामान्य दिनों की तरह खुलती हैं सभी दुकानें। नहीं होता है सोशल डिस्टेंसिंग का पालन। भगवानपुर में लॉकडाउन का लोग नहीं कर रहे पालन। कुदरा में श्री शिरडी साई बाबा ट्रस्ट ने जारी किया हेल्पलाइन नंबर। प्रखंड के ग्राम पंचायत पंचपोखरी के आधा दर्जन गांव के 60 गरीब परिवारों के बीच मध्य विद्यालय गुंजिया के प्रांगण में श्री शिरडी साई बाबा मेमोरियल ट्रस्ट द्वारा राशन का किया गया वितरण। भभुआ में प्रवासी मजदूरों की घर वापसी के लिए F1 ने की भूख पर हड़ताल। भारतीय प्रगतिशील महिला एसोसिएशन ने की मांग। एपवा के राष्ट्रीय परिषद के आह्वान पर जिला कमेटी के माध्यम से लॉकडाउन को देखते हुए जिले के कई प्रखंडों में किया गया भूख हड़ताल। फिलहाल आज के समाचार बुलेटिन में खबरों के साथ इतना ही। आपका दिन मंगलमय हो। अपने परिवार का ख्याल रखिए। घर में सुरक्षित रहिए। कोरोना महामारी से बचकर रहिए। 3 से 6 फीट की दूरी बनाकर रहिए। हम फिर मिलेंगे आपसे अपनी अगली वीडियो में। हमारा यह प्रयास आपको कैसा लगा? अगर हमारी ये कोशिश आपको पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, आज के समाचार में सबसे अच्छी खबर आपको कौन सी लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। आज का सवाल आज के समाचार में से ही है जिसका आप कमेंट बॉक्स में जवाब देंगे। यदि आपका जवाब सही हुआ तो हम अपने अगले समाचार बुलेटिन में आपका नाम शामिल करेंगे।
साथ ही हम अपने गिव अवे प्रोग्राम में आपका नाम शामिल करके आपको पुरस्कृत करेंगे। तो हमारा सवाल है, टैलेंट सर्च टेस्ट इन मैथमेटिक्स ओलंपियाड का आयोजन किस तारीख को होगा? अपना जवाब हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हमारा हौसला बढ़ाएं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।